वेलकम हमारे यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत खास है और आज होने वाला है हमारा एफएनडी के 2.1 होम थिएटर का साउंड टेस्ट। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको इसका मॉडल नंबर बता देता हूँ। इसका मॉडल नंबर है एफएनडी A521X और फ्रेंड्स इसका जो करंट प्राइस है वो है 4990 रुपीज। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को देखने के लिए अपने हेडफोन्स का यूज करिएगा, तभी आपको क्वालिटी का पता लग पाएगा कि कितनी अमेजिंग इस होम थिएटर की साउंड क्वालिटी है। सो फ्रेंड्स, वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। सो फ्रेंड्स, देख लीजिए, ये है हमारे एफएनडी A521X होम थिएटर। फ्रेंड्स, ये 2.1 होम थिएटर है और फ्रेंड्स इसका मैं थोड़ा आपको वॉट बता देता हूँ और कितने इंच के स्पीकर हैं, सबवूफर है, वो चीज़ बता देता हूँ। फिर उसके बाद अपना साउंड टेस्ट स्टार्ट करेंगे। सो फ्रेंड्स, इसमें हमें 5200 वॉट्स का PMPO मिलता है। स्पीकर की अगर मैं बात करूँ तो इसमें हमें 2 स्मॉल स्पीकर्स मिलते हैं। फ्रेंड्स, वुडन कैबिनेट के हैं और इनमें 4 इंच का स्पीकर लगा हुआ है और 16 वॉट RMS है स्पीकर पर। एक ही स्पीकर की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स, जो दूसरा है वो भी 16 वॉट्स का है और फ्रेंड्स सबवूफर जो है वो 6.5 इंच का है, 20 वॉट्स का RMS है और फ्रेंड्स वो भी वुडन कैबिनेट का है। सो फ्रेंड्स, अगर हम टोटल आउटपुट की बात करें तो इसमें हमें 52 वॉट्स RMS की मिल जाती है। और फ्रेंड्स, आज हम इसमें आपको ब्लूटूथ के थ्रू म्यूजिक सुनाएंगे। वैसे आप इसमें USB के थ्रू भी म्यूजिक का मजा ले सकते हैं। आप इसमें FM से भी कनेक्ट कर सकते हैं और आप टीवी, PC, लैपटॉप किसी से भी म्यूजिक प्ले कर सकते हैं। सो प्लीज़ आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करिएगा, तभी आपको क्वालिटी का पता लग पाएगा। सो फ्रेंड्स, हमने अपना फ़ोन ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट कर दिया है होम थिएटर के साथ। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा साउंड टेस्ट बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर आपका कोई डाउट होता है तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। अब फ्रेंड्स, अगर मैं अपने ओपिनियन की बात करूं, जो साउंड क्वालिटी है होम थिएटर की वो बहुत अमेजिंग है। जो बेस है स्पेशली वो बहुत ही ज्यादा किलर है। मतलब एफएनडी के मैंने जितने प्रोडक्ट्स का देखा उन सब में मतलब बेस क्वालिटी काफी अच्छी लगी है और ब्रांडों में के हिसाब से मतलब एफएनडी के जो प्राइस जिस प्राइस पॉइंट पर आते हैं उस हिसाब से जो बेस क्वालिटी रहती है होम थिएटर्स में वो काफी बढ़िया रहती है। सो इस होम थिएटर की भी जो
मेन हमें जो सबसे अट्रैक्ट करा वो था इसका बेस बहुत अच्छा था। अगर आपको मतलब इसे परचेस करने का मन है और आप कंफ्यूज हो रहे हैं और आपको एक बेस वाला होम थिएटर चाहिए तो आप डेफिनेटली इसे ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि जो इसकी बेस क्वालिटी ना वो बहुत ही अमेजिंग है। ओवरऑल लाउडनेस, क्लियरिटी सब कुछ बहुत अमेजिंग है। मेरे मतलब कमी नहीं लगी साउंड के हिसाब से, तो बहुत अच्छा है। अब फ्रेंड्स अगर मैं ड्रॉबैक की बात करूं तो मुझे इसमें दो चीज मतलब ऐसा लगा कि यार अगर ये थोड़ा कम होता तो ज़्यादा बेटर होता। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको इसका बताऊं, जो प्राइस जो है इसका 4990 रुपीज़ है, जो कि 2.1 होम थिएटर के हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा है, क्योंकि FND का 5.1 होम थिएटर 5825 रुपीज़ में अवेलेबल है मार्केट में। और वो मॉडल मैं आपको बता देता हूँ, FND F3800X। फ्रेंड्स इसकी भी मैंने अनबॉक्सिंग डाली हुई है और साउंड टेस्ट भी डाला हुआ है। मैं इस मतलब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन दोनों वीडियोस का लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। सो फ्रेंड्स जब 5.1 हमें FND की तरफ से ही 5800 रुपीज़ में मिल रहा है, और जबकि उसकी भी जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत अमेजिंग है, प्लस उसमें क्या है कि लुकिंग भी बहुत अमेजिंग है। और इस वाले में मतलब मैं लुकिंग में तो कहूँगा कि लुकिंग उतनी खास नहीं है, और ना ही हमें स्क्रीन मिलती है। और जो FND F3800X है उसमें हमें स्क्रीन भी मिल जाती है, प्लस 5.1 होम थिएटर है। सो ये चीज़ लगी कि थोड़ा ओवर प्राइस लगा प्रोडक्ट। अदरवाइज जो साउंड क्वालिटी, अगर हम साउंड क्वालिटी के हिसाब से देखें तो साउंड क्वालिटी बहुत अमेजिंग है, उसमें कोई डाउट नहीं है, बहुत अच्छा लगा। बट अगर प्राइस थोड़ा कम होता तो ज़्यादा बेटर होता। सो फ्रेंड्स यही है मेरा जो रिव्यू है, एक्सपीरियंस है, जो मुझे लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए। आशा करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।